हमारा चैनल आयुर्वेद में आपका फिर स्वागत है। आज आपको मैं सिर्फ खांसी के ऊपर सिर्फ 2 उपाय बताने वाला हूँ, जो एकदम आपके पास मिल जाएंगे। हर घर में ये उपलब्ध होता है। सबसे पहले आप ये काली मिरी बोलते, इससे सिर्फ 5 दाने आपको सवेरे और शाम को सिर्फ निगलना है। जैसे आप गोली निगलते हैं उस तरह पानी के साथ सिर्फ निगलना है। इससे आपकी खांसी में काफ़ी राहत मिलेगी। दर्शकों, खांसी का दूसरा उपाय है तुलसी। तुलसी के पत्ते सबसे पहले आपको तोड़ लेना है। तोड़कर उसको शुद्ध पानी में धो लेना है। धोकर उसका रस बनाना है। अगर से किसको कफ वाली खांसी हो तो उसको ये मंजूड़ा बोलते हैं, जो कोमल कोमल रहते हैं। ये कोमल मंजूड़ा में गर्म तासीर यानी इसका गुणधर्म गर्म होता है, जो आपकी कफ के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। ये साथ में पीस लेना है उसके पत्तों के, और उसके बाद मध के साथ मध के साथ लेना है। इससे आपको बहुत जल्दी और बहुत अच्छी राहत मिल जाएंगी खांसी और कफ में। अब ये तुलसी के पत्ते पीसकर हमने ला लिए हैं। इसका आपको छानकर सिर्फ रस निकालना है। दर्शकों, ये तुलसी का रस तैयार हो चुका है। इसमें आपको सिर्फ 2 चम्मच शहद मिलाना है। ये शहद ऐसा पूरा घुल जाना चाहिए। इसका सेवन आप सर्दी खांसी कफ वालों को दे सकते हैं, और सबसे बेहतर छोटे बच्चों को जिसके कफ खांसी हमेशा हो, उसे तो आप रोज़ ही ये तुलसी का रस और मध दीजिए। और घर में आपके पास भूमि हो तो वहाँ ज़रूर तुलसी लगाइए, और घर में हर एक ने ये तुलसी का रस लेना है, जिससे आपकी स्मरण शक्ति बढ़ती है, आपके रोग प्रतिकार शक्ति बढ़ती है, और आपके घर में किसको भी कोई खांसी सर्दी नहीं होगी। ये हमेशा लीजिए। दर्शकों, नमस्कार।